हेलो फ्रेंड्स आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास नोकिया का ओल्ड मॉडल है और उसके में मोटी पिन का चार्जर लगता है और आप चाहते हैं कि यहाँ पर हम बारीक पिन का चार्जर लगा दें, तो इस सिलसिले में तो ये वीडियो मेरी इस सिलसिले में है। तो इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप किस तरह मोटी पिन की जगह बारीक पिन लगाएंगे। फ्रेंड्स को सबसे पहले हम खोल लेते हैं। फ्रेंड बहुत आसान तरीका है, कोई मुश्किल नहीं है। जब आपको मैं प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि आप किस तरह इसको कन्वर्ट करेंगे। वैसे तो फ्रेंड कन्वर्टर मार्केट में मिल जाते हैं, लेकिन क्योंकि आजकल ये चार्जर भी अब आना कम हो गए हैं, ये भी हर जगह अवेलेबल नहीं होते, तो इसलिए जिनके पास पुराने सेट हैं तो वो चाहते हैं इसको बारीक पिन का हम जैक लगवा कर कन्वर्ट करवा लें। तो ये फ्रेंड वीडियो उस सिलसिले में मेरी है। तो इस वीडियो में आपको बहुत आसान तरीका बताऊंगा कि आप किस तरह उसको मोटी पिन की जगह बारीक पिन लगा सकते हैं। फ्रेंड सबसे पहले हम इसको यहाँ से निकाल लेंगे, उसके बाद हम ये बारीक पिन का जैक जब 50-30 नोकिया या 161 जो भी इसमें ये लगा होता है, तो वो हम यहाँ पर जैक लगाएंगे। फ्रेंड ये यहाँ पर बिल्कुल सही फिट हो गया है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ हम इसको जंपर वायर से हम यहाँ पर के जंपर लगाएं। इसके ये फ्रेंड्स ये 2 पॉइंट्स हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव, तो हम इसको पहले चेक कर लेते हैं मल्टीमीटर के साथ कौन सा इसका पॉइंट नेगेटिव है, कौन सा इसका पॉजिटिव है। जी फ्रेंड ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, ये ग्राउंड है और ये पॉजिटिव। अगर उल्टी प्राड़ कर ध्यान रखें तो ये फ्रेंड जी इसका पॉजिटिव पॉइंट है और ये ग्राउंड पॉइंट है। ये पॉजिटिव पॉइंट को हम यहाँ पर होल्ड कर लेते हैं। ये हम रेड तार को पॉजिटिव पर लगाएंगे फ्रेंड्स यहाँ पर हमने 2 वायर्स लगा दी हैं, एक पॉजिटिव है और एक ग्राउंड है। और उसके बाद फ्रेंड्स हम इसको यहाँ पर जंपर लगा देंगे। तो ये फ्रेंड्स ये पॉजिटिव है इसका और ये ग्राउंड है, तो इसको ग्राउंड पर लगाएंगे एक वायर को। और इस वायर को हम पॉजिटिव पर लगा देंगे।
उसके बाद फ्रेंड्स हम ये दो पॉइंट शॉर्ट कर देंगे, क्योंकि अगर हम इन्हें शॉर्ट नहीं करेंगे तो हमें ये हैंड फ्री का ऑप्शन देगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर जंपर कर देंगे, इसको तार का शॉर्ट कर देंगे आपस में। अब हम जंपर बाइक के साथ आपस में इन दो पॉइंटों को शॉर्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हम टेप लगा देंगे कोई, या कोई कागज़ वगैरह टुकड़ा वगैरह रख देंगे ताकि ये पॉइंट आपस में शॉर्ट ना हो। तो इसके लिए टुकड़ा आपने तकरीबन इस साइज़ का काटना है, इसको यहाँ तक कवर करना है, इसको आपने छोड़ देना है यहाँ, क्योंकि ये माइक के पॉइंट है। तो आपने यहाँ तक इसको, इसके बाद हम इसको बंद करके चेक करते हैं आया कि हमारा मोबाइल चार्ज। तो तारों को आपने फ्रेंड नीचे कर देते हैं, मोड़ देना है। उसके बाद इसको आपने दोबारा स्क्रू लगाकर टाइट कर देना है। अब हम बैटरी लगाकर चेक करेंगे कि हमारा जेट वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। तो देते हैं फ्रेंड्स, चार्जिंग शुरू हो चुकी है इसकी, हमारा जैक बिल्कुल ओके लग चुका है। फ्रेंड्स ये बहुत आसान तरीका है, किसी भी मोबाइल को अगर आपकी मोटी पिन लगी हुई है और आपको भी इसको ब्रिक पिन में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो ये बहुत आसान तरीका है चेंज करने का, चार्जिंग बेस चेंज करने का। फ्रेंड की चार्जिंग हमारी चल रही है। फ्रेंड अब आप कोई भी इसमें पिन लगाकर से चार्ज कर सकते हैं, ब्रेक पिन लगाकर, क्योंकि आपको ये आसानी से अवेलेबल है, लेकिन पेंसिल के मोटी पिन के। फ्रेंड तो हम फिर आपको चेक करवा देते हैं, देखें चार्ज हो रहा है। देखिए हमने आसानी इसको मोटी पिन से बड़ी पिन में कन्वर्ट करके ऑन कर दिया है। और इसके हैंड फ्री का निशान भी अब नहीं आ रहा। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो डिफरेंट वीडियो ज़्यादा लाइक शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।